আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন। আলহামদুলিল্লাহিল্লাযী হাদানা লিহাযা ওয়ামা কুন্না লিনাহতাদিয়া লাউলা আন হাদানাল্লাহ। লাকাদ জাআত রাসূলু রাব্বিনা বিল হক। ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين الغر المؤمنين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. اللهم عجل لوليك الفرج وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره واجعلنا من قيد أعوانه وأنصاره والمستشهدين بين يديه ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول يوم عداوتهم وظلمهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وهو أصدق القائلين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فإن خير الزاد التقوى. بندگان خدا، میں اپنے آپ کو اور آپ سب کو تقوی الہی کی تلقین کرتا ہوں، اس لیے کہ بہترین زاد راہ، بہترین توشہ آخرت تقوی ہے. ماہ مبارک رمضان کے گزرنے کے بعد اب جو سب سے اہم کام ہے وہ اس ماہ مبارک رمضان میں جو کچھ بھی اعمال انجام دیے، جتنا بھی آپ زہد و تقویٰ کے راستے میں قدم اٹھایا، اور جو کچھ بھی عطا ہوا خدا کی جانب سے، آپ اس چیز کی حفاظت زہد تقویٰ پارسائی معنویت، جو کچھ بھی خداوند متعال نے آپ کو عطا کیا ہے، اب اس کی حفاظت ہمارے ذمے ہے. محاسبہ ہمیشہ حساب و کتاب کے ساتھ، اپنے اعمال کو دقت کے ساتھ انسان محاسبہ کرتا رہے، دیکھتا رہے. اس ماہ مبارک رمضان نے جو کچھ بھی ہمیں عطا کیا ہے، اگر اول وقت نماز کی پابندی اس مہینے کے نتیجے میں انسان کو ملی ہے، نماز تہجد کی توفیق عطا ہوئی ہے، تو اب اس کی حفاظت کرنا یہ سب سے اہم کام ہے. یہ بھی خدا کا لطف و کرم ہے کہ اس نے اپنے لطف و عنایت سے کسی کو محروم نہیں رکھا. ہر ایک کو، ہر روزہ دار جس نے اعمال انجام دیے، عبادات انجام دیے، البتہ درست ہے کہ ہماری عبادات ناقص ہیں، ہماری نمازیں روزے جیسے حق ادا کرنا چاہیے ویسے تو حق ادا نہیں کر پاتے، لیکن تمام ان نقائص کے باوجود خداوند متعال نے ہماری ان عبادات کو، اعمال کو اپنی بارگاہ میں قبول کیا، اور جو کچھ بھی، جسے بھی، جو بھی حاصل ہوا ہے، جو بھی خدا کی جانب سے عطا ہوئی ہیں، اب اس کی حفاظت کرنا یہ زیادہ مشکل کام ہے، چونکہ
माह मुबारक रमज़ान में इंसान मुहर्रमात से दूरी के लिए जद्दोजहद करता रहा, न सिर्फ मुहर्रमात बल्कि खुदा की हलाल की भी चीज़ों से अपने आप को बचाया। खाना पीना जो हलाल चीज़ें थी, खुदा बंदे मुताल ने तौफीक दी कि माह मुबारक रमज़ान में हमने पूरी कोशिश की, जद्दोजहद की कि खुदा की हलाल की हुई चीज़ें जो आम हालत में हलाल थी, लेकिन माह मुबारक रमज़ान में खुदा ने, चूँकि खुदा ने मना फरमाया था, इसलिए उसकी तमाम हलाल चीज़ों से जब अपने आप को हम रोक सकते हैं तो उसकी हराम की हुई चीज़ों से भी अपने आप को रोक सकते हैं। अब ये हमारे इख्तियार में है कि चाहें तो जन्नत के जो दरवाज़े माह मुबारक रमज़ान की बरकत से हम पर खुले हुए थे वो हम अपने ऊपर खुले रखें, ये भी हमारा अख्तियार है। चाहें तो ये दरवाज़े हम अपने ऊपर बंद करें और आतिश जहन्नम के दरवाज़े जो बंद थे या हम अपने ऊपर खोले रखें, ये भी हमारे अख्तियार में है, कुंजी हमारे हाथ में है। जो चाहें इंतखाब हमारे हाथ में है, अलयौमा अमलन वला हिसाब व गदन हिसाबन वला अमल, हर वक्त पेश नज़र रहना चाहिए कि आज अमल का दिन है, मुआखिज़ा नहीं है, हिसाब लेने वाला नहीं है, लेकिन कल का दिन जिसमें अमल का वक्त ख़त्म हो चुका होगा, अमल की मुद्दत ख़त्म हो चुकी होगी और सिर्फ हिसाब व किताब देना है खुदा की बारगाह में, उस दिन के लिए अभी से अपने आप को आमादा कर लें, अभी से अपना मुहासबा करें ताकि कल के उस सख्त मुहासबे से हम महफूज रहें। यह अय्याम एक तरफ जो कल का दिन गुज़रा, 8 शव्वाल यौम इन्हदाम जन्नतुल बकी और आने वाले अय्याम हैं, 11 शव्वाल जो आका इमाम ज़मान अज़ल्लल्लाहु ताला फ़र्जहु शरीफ, आपके ग़ैबत कुबरा के आगाज़ का दिन है। इस मुनासिबत से अहलुल बैत आलमी असम्बली का एक बयानिया है जो 8 शव्वाल की मुनासिबत से अहलुल बैत आलमी असम्बली अनवार इलाही रहबरान मासूम अइम्मा ताहीन अलैहिस्सलाम की कब्र को मिसनार किए जाने के मौके पर तमाम मुहिब्बान अहले बैत अलैहिस्सलाम और पैरवान कुरान वितरत की खिदमत में तस्लियत पेश करते हुए अफ़गानिस्तान में जारहियत की मजम्मत करती है, यमन समेत फ़लस्तीन में गासिब सहीनी रियासत के ज़रिए जारी बे इंतहा ज़ुल्म तशद्दुद के मजम्मत करते हुए सबको दावत देती है कि बसीरत और इस्तेकामत के साथ इन जुल्मानी अफकार व जराइम का मुकाबला करें। मुकम्मल जो बयानिया है जन्नतुल बकी में अइम्मा ताहीन अलैहिस्सलाम की कब्र मुतहर की मिसमारी उन जाहिलाना इकदामात का एक नमूना है जो उकलानियत से दूर वहाबी अफकार के मालिक टोले ने 8 शव्वाल 1344 हिजरी कमरी को अंजाम दिया और जन्नतुल बकी में मदफून अइम्मा ताहीन के मुकद्दस मकामात पर मौजूद रोज़ों को वीरान करके खाक में मिला दिया। जाहिलियत और नादानी सबसे बड़ा दर्द और इंतहाई तकलीफ दह चीज़ है कि दीन इस्लाम ने अपनी नूरानियत से इस तारीकी को मिटाने की कोशिश की और हैरत की बात यह है कि पूरी तारीख में खुद गरज फिरकों ने
इस्लाम के नूर से खुद को मुनव्वर करने के बजाय उसके नूर को बुझाने की कोशिश की और खुद भी तारीकी में पड़े रहे और दूसरों को भी तारीकी में रखने की कोशिश की। अगर आज वहाबी तकफीरी और दाइशी गुमराहकुन फिरका घुटनों तक कई ममालिक खुसूसन अफगानिस्तान के बेदिफा और मजलूम बच्चों के खून से लथपथ है, जिसने सैयदुश्शुहदा मदरसे में खुदकुश हमला करके अपनी जाहिलियत का मुजाहिरा किया, और अगर कुछ लोग अपने असलाब से गाफिल होकर यमन के बेदिफा लोगों के खिलाफ जराइम करते हैं, मुकद्दस मकामात की बेहुर्मती करते हैं, शाम और इराक में मुकद्दस मकामात को मिसमार करते हैं, मसाजिद को मुनहदिम करते हैं, ऐसे लोगों को जहालत की तारीकी के सबसे निचले दर्जे में तलाश किया जा सकता है। इंसानियत की अक्ल सलीम यह पूछना चाहती है कि इस्लाम के दावेदार और हरमैन शरीफ़ैन के झूठे खादिमीन क्यों मुसलमान होते हुए आज अतफाल कुश और गासिब हुकूमत के मस्जिदुल अक्सा और गज़ा में जारी हमलों के मुकाबले में अपनी आंखें बंद किए हुए हैं और इस जाहिलियत पर जो जुल्म बर्बरियत और जारहियत पर अपनी खामोशी के जरिए रजामंदी का इजहार करते हैं। मगर क्या ऐसा नहीं है कि कुरान करीम में मस्जिदुल अक्सा को मस्जिदुल हराम के बराबर करार दिया गया है? रहबरान मासूम अइमे ताहरीन अलैहिस्सलाम की कबूर को मिसमार किए जाने के मौके पर तमाम मुहिब्बान अहले बैत और पैरवान कुरान व इत्रत की खिदमत में तस्लियत अर्ज करते हैं और यमन समेत फलस्तीन में गासिब सहयूनी रियासत के जरिए जारी बे इंतहा जुल्म तशद्दुद की मजम्मत करते हुए सबको दावत देती है आलमी असम्बली की बसीरत और इस्तेकामत के साथ इन जुल्मानी अफकार का मुकाबला करें। और हमें यकीन है कि कुरान करीम और अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम की नूरानी तालीमात और रोशन अफकार के जरिए एक दिन इस जहालत दरिंदगी और गैर इंसानी इक़दामात का खात्मा होगा इंशाअल्लाह। और आखिर में जनाब ज़ैनब औलिया सलामुल्लाहि अलैहा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अजल फरजहुम, आपका खुतबे का वो जुमला हर जालिम के लिए, हर उस शख्स के लिए कि जो अहले बैत अलैहिस्सलाम के जिक्र को मिटाना चाहता है, उनकी याद और उनसे मंसूब चीज़ों को मिसमार करना चाहता है, उनके लिए जनाब ज़ैनब औलिया सलामुल्लाहि अलैहा का वो जुमला अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अजल फरजहुम, जो यज़ीद से मुखातब होकर आपने फरमाया था कि कित कई दख जो कुछ भी तुम जुल्म कर सकते हो अपना सारा जोर सर्फ करो, लेकिन वल्लाही मा तमहु ज़िक्रना, लेकिन याद रखो कि तुम हमारे जिक्र को कभी मिटा नहीं सकोगे। यह हर जालिम के लिए, हर उस शख्स के लिए आज भी जो अहले बैत अलैहिस्सलाम के जिक्र को, उनकी याद को, उनसे मंसूब चीज़ों को मिटाना चाहता है, उनके लिए आज भी जनाब ज़ैनब औलिया का ये पैगाम है कि आप जितना जुल्म करो, जो कुछ तुम्हारे तवान में है, जो कुछ कुदरत और तवानाई है, जितना सर्फ कर सकते हो अपनी पूरी ताकत सर्फ करो, लेकिन याद रखो कभी अहले बैत अलैहिस्सलाम के जिक्र को तुम मिटा नहीं पाओगे। तुम मिट जाओगे लेकिन अहले बैत अलैहिस्सलाम का जिक्र ता कयामत तक चलता रहेगा। बहुत से लोग आए
जो इस जिक्र को जिन्होंने मिटाना चाहा वो खुद मिट गए, वो खुद नाबूद हो गए। और आज जिक्र अहले बैत, याद अहले बैत, आजादारी अहले बैत अलैहिस्सलाम हर साल ज्यादा से ज्यादा पुरसुकून और पुर रौनक होता जा रहा है और यह सिलसिला इंशाल्लाह कयाम कयामत तक जारी रहेगा। खुदावंदा हमारी तमाम तात इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हमारे माहूमिन की मगफरत फरमा। तमाम मोमिनीन मोमिनात दुनिया में जहाँ कहीं भी आबाद हैं सबकी जान माल इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमा, सबको सेहत और सलामती और तूल उम्र इनायत फरमा, सबकी परेशानियों को दूर फरमा, सबकी मुश्किलात को आसान फरमा, जो बीमार हैं उन्हें सेहत कामिल और आजिला इनायत फरमा, जो मकरूज हैं उन्हें बारकत से निजात अता फरमा, जो बेरोज़गार हैं उनको रोज़गार के असबाब इनायत फरमा, जो बरसर रोज़गार हैं उनके रिज़्क रोज़ी में वसअत व बरकत इनायत फरमा। परवरदिगार तमाम मुसलमानों आलम को इत्तेहाद व इत्तेफाक की ताकत व कुव्वत इनायत फरमा, परचम इस्लाम को सरबुलंद सरफराज फरमा, दुश्मन इस्लाम जो हिदायत के काबिल नहीं उन्हें नीस्त नाबूद फरमा, दुश्मनान इस्लाम दुश्मनान मकतब तशय्यो इस्लाम के खिलाफ मकतब तशय्यो के खिलाफ जो साजिशें कर रहे हैं परवरदिगार उनके उन तमाम मकर फरेब और उनके उन तमाम साजिशों को उन्हीं की तरफ वापस पलटा दे। बारिला आका इमाम ज़माने के ज़ुहूर में ताजीर फरमा, आका की ज़ियारत नसीब फरमा, आका के कल्ब मुबारक को हमसे राज़ी व खुशनूद फरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام رب الأرباب وإله كل مألوف وخالق كل مخلوق ووارث كل شيء ليس كمثله شيء وهو بكل شيء محيط أنت الله لا إله إلا أنت الأحد المتوحد الفرد المتفرد وأنت الله لا إله إلا أنت الكريم المتكرم العظيم والصلاة والسلام على محمد النبي رحمة سيد المرسلين وعلي بن أبي طالب سيد الوصيين وفاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وحسن المجتبى حجة الله على الخلق أجمعين والحسين شهيد المظلوم وارث أمير المؤمنين وعلي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي باقي علم الأولين والآخرين وجعفر ابن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين وموسى ابن جعفر الكاظم من أولاد النبيين وعلي ابن موسى الرضا من عترة براءة المتقين ومحمد ابن علي الجواد ولي المؤمنين وعلي ابن محمد السراج المنير إمام الخاشعين والحسن ابن علي سيد الأوصياء المنتجبين والخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد آبائه على خلقك المودع نبيك ووارث علم الماضين من الوصيين الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء
وبه يملا الله الارض قسطا وعدلا كما مليت ظلما وجورا وعجل لنا اللهم ظهوره انهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا ارحم الراحمين. مؤمنين الكرام، اس وقت رات 2 بجے سے غزہ میں فلسطینی مجاہدین اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی ہو چکی ہے. اس حوالے سے حماس کے ایک لیڈر کا جو بیان ہے، اس میں ابو عبیدہ کہتے ہیں کہ ہم مسجد اقصی اور قدس کے دفاع سے پیچھے نہیں ہٹیں گے اور یقیناً ہم دشمن کو ذلیل کرنے میں کامیاب رہے. ہم نے فلسطینی عوام کی نمائندگی میں بیت المقدس کے دفاع کا معرکہ سیف القدس کامیابی کے ساتھ لڑا. اللہ کی مدد سے ہم نے دشمن اور اس کی فوج کو ذلیل و رسوا کیا، جس نے بچوں اور رہائشی عمارتوں کو تباہ کیا. ہم سالسین کے کہنے پر اپنے بڑے میزائل مارنا مؤخر کر رہے ہیں اور واضح طور پر کہہ رہے ہیں کہ ہم حیفہ سے رامون تک پورے فلسطین میں حملے کے لیے آمادہ ہیں، لیکن ہم جمعہ کی صبح 2 بجے تک دشمن کے رد عمل کو دیکھنے کے لیے جنگ بندی کا اعلان کرتے ہیں. یہ وقتی طور پر جنگ بندی کا اعلان حماس کے مجاہدین کی طرف سے ہے، اور یہ ایسی صورت میں ہے کہ اسرائیل مسلسل منتیں کر رہا تھا، اور اس کی حالیت یہ تھی کہ وہ تمام افراد اپنا بوریا بستر سمیٹ کر بھاگنے کے لیے تیاری کر رہے تھے. چونکہ ایئرپورٹ سارے بند تھے، ایئرپورٹ کے کھلنے کا انتظار تھا اور سب بھاگنے کی تیاری میں تھے. اور یہ غزہ میں جو کچھ ہوا ان حالیہ 11-12 دنوں میں، یہ اسرائیل کے لیے بالکل ایک غیر متوقع تھا. جس طرح سے رہبر کبیر انقلاب اسلامی امام خمینی نے فرمایا تھا کہ اسرائیل مکڑی کے جالے سے بھی زیادہ کمزور ہے. یہ حماس کے مٹھی بھر مجاہدین نے اسرائیل کی طاقت کے اس کھوکھلے پن کو پورے دنیا پر نمایاں کیا. انشاءاللہ اسرائیل کی نابودی نہ صرف اسرائیل بلکہ اس کے حامی اور اس کے آقاؤں سمیت اسرائیل کی نابودی بہت قریب ہے. خداوند متعال ہمیں وہ دن دکھائے کہ جب اسرائیل انشاءاللہ صفحہ ہستی سے مٹ چکا ہوگا. اس حوالے سے اسلامی جمہوریہ ایران کی سپاہ کے سربراہ نے تہران میں فلسطین کی حمایت میں ایک عظیم الشان اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ فلسطین ایک نیا فلسطین بن کر ابھرا ہے، جو پتھروں سے نہیں بلکہ میزائلوں سے اسرائیلی مظالم کا مقابلہ کر رہا ہے. اسلامی جمہوریہ ایران کے سپاہ کے سربراہ نے تہران میں حضرت امام حسین علیہ السلام اسکوائر پر فلسطین کی حمایت میں ایک عظیم الشان اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم ہمیشہ کی طرح اس بار بھی عملی طور پر اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ ہیں، اور ہم انقلاب اسلامی کے شہیدوں، دفاع مقدس کے شہیدوں اور دنیا کے مختلف علاقوں میں اسلامی مزاحمت کے شہیدوں کو سلام
और खराज अकीदत पेश करते हैं। हम इमाम हुसैन स्क्वायर से ऐलान करते हैं कि हमारा दिल अपने फलस्तीनी भाइयों के साथ हैं। आज हम सभी फलस्तीनी हैं, हम आपके साथ हैं और आपके जवानों के साथ हैं। जब आप इसराइल के दारुल हुकूमत तेल अवीव पर मिसाइल फायर करते हैं, हम आपके साथ होते हैं। और जब आप शहदा की तशरी करते हैं तो उस वक्त भी हम आपके साथ होते हैं। हम फलस्तीन और बैतुल मुकद्दस की आज़ादी तक आपके साथ हैं और हमारा आपके साथ ये दायमी अहद है। दो साल से इसराइल की गासिब हुकूमत तसव्वुर में थी कि बैतुल मुकद्दस पर उसने आराम के साथ कब्जा कर लिया है और उसने खतरात से उबर कर लिया है और अमेरिका ने उसे नाकाबिल तस्खीर बना दिया है और बैतुल मुकद्दस को उसका दारुल हुकूमत तस्लीम कर लिया है। फलस्तीनी मुजाहिमती तंजीमों ने इसराइल के तमाम बातिल ख्वाबों को चिकनाचूर करके साबित कर दिया है कि इसराइल का खात्मा करीब पहुंच गया है और अमेरिका भी इसराइल की फरियाद को नहीं पहुंच पाएगा। इंशाल्लाह अमेरिका खुद बहुत जल्द नाबूद हो जाएगा और इसमें बहुत सारे हकायक खुल के सामने आए। ये जो 11-12 दिनों की जो जंग थी, हमास के मुट्ठी भर मुजाहिदीन और इसराइल जैसा, जिसे उसके बाद हामी अफराद ने, इन बेगैरत अरबों ने जिसे बहुत बड़ा मजबूत बनाकर पेश किया था, इस हवाले से बहुत सारी चीज़ें सामने आ गई। बहुत से ममालिक की मुनाफिकत भी खुलकर सामने आ गई, बहुत से इस्लामी ममालिक उनका असल चेहरा भी खुल के सामने आ गया। आज जिस तरह से बैतुल मुकद्दस के लिए तमाम मुसलमानों आलम आवाज़ उठा रहे हैं, कुद्स की आज़ादी के लिए, इसी तरह से लाजिम है कि हम खाने काबा की इन नजदी जालिमों से आज़ादी के हवाले से भी आवाज़ बुलंद करें। इंशाल्लाह वो दिन बहुत करीब है कि खुदावंद मुताल क़िबले अव्वल को इन जालिमों के चुंगल से आज़ाद करेगा और वह दिन भी बहुत करीब है कि इंशाल्लाह खाने काबा भी इन जालिमों के शर से इंशाल्लाह आज़ाद होगा। और इसमें तुर्की की जो खबासत और मुनाफिकत है और हमारा फजलखोर मीडिया जो कुछ दिखा रहा है, और मुसलसल चीख चीख कर फलस्तीनी मुजाहिदीन कह रहे हैं कि हमारे हाथों में पत्थर और गुलेल से लेकर मिसाइल ईरान ने दिए और हमारा मीडिया, सोशल मीडिया पाकिस्तान और तुर्की को हीरो बना रहा है और खुद असेंबली के अंदर जो हिजब इख्तलाफ है उसने तुर्की की हकीकत को वाजह कर दिया कि तुर्की की लीडर हिजब इख्तलाफ ने इजलास के दौरान खिताब में तैयब उर्दुगान की मुनाफिकत का चेहरा, मुनाफिकत का पर्दा चाक किया। उनका कहना था कि क्या हमने खाली बातों के अलावा इस वक्त तक फलस्तीन के लिए कुछ किया? हमारी ये खाली बातें हैं। हमारी इसराइल के साथ तिजारत आज भी जारी है जो 6 बिलियन डॉलर तक पहुंच गई है। शर्म की बात है कि हम अपनी तिजारत रोकने पर आमादा नहीं। उन्होंने कहा कि हम तुर्की में कायम राडार के जरिए इसराइल की हिफाजत कर रहे हैं और ईरान के इसराइल पर हमलों को नाकाम बनाने के लिए जासूसी कर रहे हैं। इससे बड़ी शर्मिंदगी और मुनाफिकत मजीद क्या हो सकती है? अपनी बात जारी रखते हुए कहा कि तैयब उर्दुगान से हमारा मुतालबा है कि तुर्की फिलफौर इसराइल से अपनी तिजारत और तुर्की नेटो राडार के जरिए इसराइल का डिफेंस रोके और ईरान के इसराइल पर हमलों की जासूसी के जरिए इसराइल को महफूज करने से बाज रहे। आप सोचिए,
हमें बहुत ताजुब होता है कि किसी सूरत हमारे लिए काबिले कबूल नहीं होती ये बातें कि अली के होते हुए, आले अली के होते हुए, मुहिबान अली के होते हुए बनी उमैया ने इतना प्रोपेगंडा किया। सरेआम मौलाए कायनात की शान में गुस्ताखियां शुरू कर दी और आम लोग इन बातों पर यकीन कर लेते थे। हत्ता कि जब आका अमीरुल मोमिनीन की शहादत हुई मस्जिद में तो शाम के लोग ताज्जुब करते थे कि क्या अली नमाज पढ़ता था। अब अंदाजा हो रहा है कि बनी उमैया ये सारा फितना किस तरह अंजाम देता था। कई दिनों से हम मासीस सीख कर कह रहे हैं कि हमारे पास मिसाइल ईरान से आ रहे हैं, गुलेल की जगह हमारे हाथों में मिसाइल ईरान ने दिए, हम ईरान का शुक्रिया अदा करते हैं, जबकि हमारा मीडिया उर्दगान और हमारे वजीर आजम को आवाम की नज़रों में हीरो बनाकर पेश कर रहे हैं, जिन्होंने अभी तक एक गोली भी फलस्तीनियों के नहीं दी। कल जो फितना अली और औलाद अली के खिलाफ किया जा रहा था, आज वही फितना सरजमीन विलायत के साथ किया जा रहा है। और आप देखिए कि बेहतरीन मौका था कि अपनी दामन पर लगे सियाह धब्बे को धोने का, बेहतरीन मौका था कि जब साबिका एक आमिर ने फलस्तीनी बच्चों को और फलस्तीन के मजलूम मुसलमानों को कत्ल किया और वो खुद कहते हैं कि ये चंद महीनों में इस मलऊन ने जितने फलस्तीनियों को कत्ल किया वो तो हमने कई सालों में कत्ल नहीं किया था। पाकिस्तान के लिए बेहतरीन मौका था कि आपने उस दामन पर लगे सियाह धब्बे को धोने का, लेकिन इस मौके को भी इन्होंने खो दिया। बहरहाल रहबरे मुअज्जम के आज के इन हालात के हवाले से एक बहुत ही अहम बयान है, वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ कि रहबरे मुअज्जम का फौज के आला अफसरान के साथ इजलास में जो आपने तारीख साज खिताब फरमाया, उसमें आप फरमाते हैं ए मुंतजरीन आका इमाम ज़माना, अपने कमर बंदूक को मजबूती से बांध दो। इलाके और दुनिया में तब्दीलियां बड़ी तेज़ी से हो रही हैं, इंशाअल्लाह जल्द ही ये इनकलाब मुंजी आलम बशरियत की आमद के साथ मुलहक हो जाएगा। दुश्मन को मालूम हो चुका है कि उनका काम तमाम है और आखिरी सांसें ले रहा है और अपने आखिरी जीतने वाले पत्ते से इस्तिफादा करने के अलावा उनके पास और कोई राह हल नहीं बचा है और उसको मैदान में लाने के लिए मजबूर है। आप एक बड़े हादसे के लिए अपने आप को तैयार रखो। दुश्मन के आखिरी पत्ते की नुमाइश सफाक और जालिम सुफियानी हुकूमत के जरिए होने के लिए इंतज़ार करें और जल्द ही अलामात ज़ुहूर इमाम अलैहिस्सलाम एक ख़ास शक्ल में दिखाई देने लगेंगे। अगर ये अपने जीत के आखिरी पत्ते को मैदान में लाने के लिए कोशिश है, वो जान ले कि हक की तरफ की सरहद भी उसी दिन से बल्कि उसी वक्त अपने आखिरी जीत के पत्ते को यमन से दुनिया के सामने लाएगा। क्या अब आप जान गए क्यों यमन ने इतनी तेजी से तरक्की की और मजबूत हुआ? हमने कहा था कि इलाके में कशीदगी का इंतजार साल 98 के अरबाइन के बाद करना। अब पता चल रहा है कि सईद खुरासानी का फर्ज और हदफ यमन में हक की सरहद को आखिरी लड़ाई के लिए तैयार करना था। उस निगहबान की तरह कि जो एक यतीम की हिफाजत और देखभाल का काम अंजाम देता है ताकि ये छोटा बच्चा एक बहादुर और शुजा जवान बनकर उभरे। आज यमन की सरहद
इसी बासलाहियत और बहादुर जवान की तरह हमारे सामने मौजूद है। ये जान लो कि मशरिक वस्ता में अमेरिका के सारे कैंपों का खात्मा किया जाएगा और पूरी अमेरिकी फौज वापस अमेरिका रवाना की जाएगी। जल्द ही अमेरिका में अंदरूनी खलफिशार पैदा होगा और वो लोग जिन्हें हुकूमत से नाराजगी है और अपने घर में असलहा रखे हुए हैं वो मुल्क के तकदीर का फैसला करेंगे। इलाके में अमेरिका की रुख्सती के बाद आल सऊद और आल खलीफा भी मुश्किलात के भंवर में फंस जाएंगे और उनकी मोहलत भी खत्म होकर रहेगी और किसी को भी पता न चल सकेगा कि यह कैसे हुआ। इंशाअल्लाह जल्द ही पूरी मिल्लत ईरान बगैर पासपोर्ट के जन्नतुल बकी में मदफून अइमे अथहार-ए-मुसलमान की ज़ियारत का शरफ हासिल करेंगे। हक की आवाज को बुलंद करो, आम आवाम को बाखबर कर दो और जिस किसी को भी हक की सरहद पर ला सकते हो उनको दावत दो। आवाम को शक को तरदीद से अपने दलाइल देकर मुतमईन कर दो कि यह इनकलाब बेशक और कतअन इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजह शरीफ के ज़ुहूर से आपके ज़ुहूर से मुत्तसिल होकर रहेगा इंशाअल्लाह। ये रहबरे मुअज़्ज़म के अजीब एक बयान है जिसमें आइंदे की नवीद दी गई है और जिस इजलास में फौज के आला अफसरान ने रहबरे मुअज़्ज़म से मुलाकात की थी, रहबर ने फरमाया मैं मुल्क के मामलात के हवाले से फिक्रमंद नहीं हूँ क्योंकि मैं रोशन और ताबनाक मुस्तकबिल देख रहा हूँ और खुदावंद मुताल ने वादा किया है कि वो ईरानी कौम को एक आला मुकाम पर फाइज कर देना चाहता है। उसके बाद रहबर ने फरमाया कि जब हजरत मूसा अपने पैरोकारों के हमराह दरियाए नील के किनारे पर पहुँचे थे और देख रहे थे कि एक तरफ दुश्मन हमले के लिए आ रहा है और दूसरी तरफ समंदर है, लिहाजा लोगों ने हजरत मूसा से शिकायत की और कहा या मूसा हम परेशान हैं, पीछे फौज है जो हमारी तरफ बढ़ रही है और आगे समंदर है। तो जनाबे मूसा ने जवाब दिया कि मेरा खुदा मेरे साथ है, परेशान ना हो। और फिर अपना आसा पानी पर दे मारा और समंदर में रास्ता बन गया और सब लोगों ने दरिया पार किया। उसके बाद रहबर मुअज़्ज़म ने फरमाया कि अब मैं आपसे कह रहा हूं कि मेरा खुदा मेरे साथ है, आप कल के लिए परेशान ना हो। हमारे आने वाला कल दरख्शानदार ताबनाक है, हमारा आने वाला कल दरख्शंदा है और ताबनाक है। क्या तुम इससे भी बड़ी बशारत सुनना चाहते हो? रहबर मुअज़्ज़म ने इंतहाई खूबसूरत अंदाज में इमाम के जहूर की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि दुश्मन हमारे पीछे है लेकिन इलाही मदद से हम इन मराहिल में कामयाबी से गुजरेंगे इंशाअल्लाह और अल्लाह की मर्जी से आने वाला कल बहुत अच्छा है। चुकन्ना रहो और होशियार रहो, आखिरी वक्त के फितनों पर नज़र रखो, रेडियो टीवी सोशल मीडिया पर तवज्जो रखो, इनकलाब और रहबरी का दिफा करो, अपने आप की इस्लाह करो। इमाम के जल्दी जहूर के लिए हर दिन हर वक्त दुआ करते रहना। हम जहूर की गिनती में शामिल हैं इसलिए हर दिन हमें सख्त इम्तिहान से आजमाया जाएगा। शहीद कासिम सुलेमानी की तरह अपनी जान को इमाम ज़माना की राह में निसार कर दो। सरदार हाजी ज़ादा की तरह अपनी इज्जत और नामोस को इनकलाब पर कुर्बान कर दो। हाज कासिम सुलेमानी के जनाजे के जुलूस में 25 मिलियन लोगों ने शिरकत करके हुज्जत तमाम कर दी है। बैरूनी दुश्मनों, अंदरूनी दुश्मनों और मुनाफिकीन पर फातिहा पढ़ लो कि कामयाबी बहुत ही करीब है। इंशाअल्लाह वो बहुत
जल्द बहुत करीब आने वाला है और रहबर मौजम के हवाले से आयतुल्लाह मिसबाह यज़दी ने कहा था और दीगर तमाम मराजे उजाम ने भी कहा है कि अपने कान रहबर मौजम के लबों की तरफ मुतवज्जह करो, इसलिए कि रहबर के लब मुत्तसिल हैं आका इमाम ज़माना से। रहबर मुअज़्ज़म जो कुछ फरमाते हैं वह आका इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजह शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद अज्जल फ़रजह, आप ही के ताईद से गुफ्तगू फरमाते हैं। इंशाअल्लाह वक्त बहुत करीब है। रहबर मुअज़्ज़म ने फरमाया था कि आइंदा 25 साल इसराइल नहीं देखेगा। 25 साल तो दूर की बात है, इंशाअल्लाह इसराइल की नाबूदी बहुत करीब है। तमाम मोमिनीन मोमिनात शर्क़ व ग़र्ब आलम में जहाँ कहीं भी आबाद हैं, उन सब की जान माल इज्जत व आबरू की हिफाजत के लिए हिज़्बुल्लाह अंसारुल्लाह हश्दु शाबी फ़लस्तीन के मुजाहिदीन और तमाम व मुजाहिदीन जो दुश्मनों के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ महाजों में बरसर पेकार हैं, उन तमाम मुजाहिदीन की फतह नुसरत के लिए रहबर मुअज़्ज़म सैयद हसन नसरुल्लाह आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद अली हुसैनी सिस्तानी तमाम मराजिन उज़ाम आयत उज़ाम उलमाए रब्बानीन की सेहत व सलामती और तूल उम्र के लिए और बिलखसूस बराए ज़ुहूर फ़रज़ंद ज़हरा आका इमाम ज़माना तीन मरतबा बुलंद आवाज़ से दुरूद पढ़िए। एक अहम गुजारिश कि अगर आप भी इस मारके में शामिल होना चाहते हैं, हक़ व बातिल के इस मारके में हम भी आप भी सब शामिल होना चाहते हैं, तो हम इस मारके में हम भी शामिल हो सकते हैं। ये कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसान काम है। इस मारके में शामिल होने के लिए सबसे पहली चीज़ जो ज़रूरी है कि आज के बाद वो तमाम मसनूआत कि जिसका फ़ायदा इसराइल और उसको हामियों को पहुंचता है, उन तमाम मसनूआत का बायकाट करें। जब मईशत ही उसकी ख़त्म हो जाएगी, उसके तमाम मसनूआत का कोई ख़रीदार ही नहीं होगा, तो वो मईशत के एतबार से इस काबिल ही नहीं रहेगा कि वो हक़ के मुकाबले में खड़ा हो सके। लिहाजा आप तमाम मोमिन से दरख्वास्त है कि आज के बाद तमाम वो मसनूआत तमाम वो प्रोडक्ट्स कि जो इसराइल उसके आकाओं और उसके हामियों को फ़ायदा पहुंचाते हैं, कम से कम हम जो कर सकते हैं वो तो करें कि उन तमाम मसनूआत का हम बायकॉट करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته।